हेलो गाइस, नमस्ते, जय जगन्नाथ, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। इसका मॉडिफिकेशन मैंने स्टार्ट नहीं किया हूँ, इसलिए इसका जो रजिस्ट्रेशन है वो थोड़ा बाकी है। दिवाली के बाद वो आएगा, नंबर वगैरह आ जाएगा तो इसका मॉडिफिकेशन चालू हो जाएगा। इधर थोड़ा मामा लोग ज़्यादा रहते हैं, इधर चेकिंग वेकिंग बहुत तगड़ा तरीके से होता है इधर गुजरात में, तो उसके रिगार्डिंग मैंने कुछ भी नहीं किया, इसमें मॉडिफाइड वगैरह कुछ भी नहीं किया। ऐसे पूरा का पूरा स्टॉक पड़ा है गाड़ी। गाइस इधर थोड़ा बाइक रोकते हैं ताकि इसका जो मैंने पूजा किया था, जो माला था ना, वो पूरा सूख गया था, तो इसको पानी में फेंकना है। तो यहाँ पे थोड़ा साइड करके रखते हैं, पार्किंग करके रखते हैं। तो पहले कहाँ से जाना है, इधर से ही चले जाते हैं। अरे अरे जय माता दी। तो गाइस कंप्लीट हो चुका है, डन हो चुका है, माला फेंक दिया अभी। तो फटाफट अभी चलते हैं अपने डेस्टिनेशन पर। आप लोगों ने इंस्टाग्राम में मेरे को फॉलो नहीं किया तो डिस्क्रिप्शन में इंस्टाग्राम का लिंक आ रहा होगा, जल्दी से जाके फटाफट फॉलो कर लीजिए। अब से आपका भाई पूरा तगड़े तरीके से एक्टिव हो चुका है, इसे रहना पड़ेगा यूट्यूब पे। तो प्लीज़ अपने भाई को जाके सपोर्ट करो, सपोर्ट दिखाओ भाई को। तो चलते हैं फटाफट अभी। एकदम दिल खुश कर देता है इसका साउंड, ये देखो। ओए मुझे पता है आप लोगों को नॉइज़ बहुत आता होगा, नॉइज़ बहुत आ रहा है, मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ। अभी 1 महीना वेट करना पड़ेगा उसके लिए, हेलमेट के लिए। सो अभी के लिए इसमें एडजस्ट कर दे रहो आप लोग थोड़ा, इसके लिए सॉरी आप लोगों से। अभी मैं इसको थोड़ा नहीं भगा रहा हूँ ज़्यादा, अभी हो जाएगा तो सर्विसिंग फिर उसके बाद थोड़ा खुल के भगाएंगे बाइक को। मज़ा तो आना चाहिए ना भाई, बाइक लिया तो मज़ा करना थोड़ा बनता है। तो लेट्स सी क्या होता है, देखते हैं। इधर तो बहुत सारे बाइकर वगैरह आते हैं, पता नहीं आज क्या हुआ, आए कि नहीं, आई डोंट नो, देखना पड़ेगा। आए होंगे तो अच्छा है, नहीं तो नो टेंशन, अपने अकेले ही चिल करते रहेंगे वो। ओए बेबी। तो गाइस जल्दी से फटाफट कमेंट में एक नाम मेंशन कर दो अपनी बीस्ट के लिए। तो क्या रखना है बीस्ट का नेम, मैं तो सोच के रखा हूँ 2-3, देखते हैं आप लोग कैसा कैसा नाम सजेस्ट करते हो। फिर उसके बाद नो टेंशन। और आप लोगों ने अच्छा नाम सजेस्ट किया होगा तो उन्हीं में से एक नाम रख लेंगे। एक ये जो है ना दमन का जम्बूर बीच, ये मतलब वन टाइप ऑफ मिनी गोवा, तो इसलिए बहुत मज़े करने आता है इधर। है तो करना ही चाहिए भाई, लाइफ है, कभी कुछ हो जाए कुछ पता नहीं। लेकिन क्या दिख रहा है? मज़े तो मेरे को बहुत आ रहा है, आप लोगों को भी बहुत आएगा। और 2-3 जन होते तो मज़ा ही आ जाता राइड पे। साउंड चेक करो, साउंड भाई क्या ही साउंड लगता है, एकदम खतरनाक साउंड। चलो उसका आरसी है अपन कहने से
बन्नी वाला बन्नी। नहीं, उसको जाने दो पहले। बड़ा मजा आ रहा है, बनी हेलमेट वाला मौज कर रहा है भाई। भाई यस ब्रो, बहुत ही खतरनाक ब्रो, खतरनाक। लेट्स डू इट अगेन। उसका भी स्टॉक है, अपन का भी स्टॉक है, मजे तो आता है। भाई खतरनाक। रेस नहीं लगा है, मज़े ले रहा हूँ थोड़ा वीडियो का, फिर मज़े कैसे आएगा आप लोगों को। लेट्स गो। देखो अभी तो रिएक्शन देख रहे हो, बंदे का रिएक्शन देख रहे हो, बनी हेलमेट वाला। भाई तो आगे चल, मैं इधर पीछे चल रहा हूँ, वीडियो मेरा ही बनेगा भाई, वैसे मेरे को ही आएगा, लोगों को भी आएगा। चलो भाई, थैंक यू कंटेंट देखने के लिए। वो अभी अंधेरा हो गया, पता नहीं वीडियो कैसे आ रहा है, वही थोड़ा प्रॉब्लम। एंजॉय करूँगा अभी, खुद ही एंजॉय करूँगा ब्रो। अरे लड़की का रिएक्शन देख लो, मैं दिख गई वीडियो की थंबनेल। ला ला ला, अरे देख रहे हो गाइस। नो ऐसे नहीं बोलने का, जस्ट किडिंग ब्रो। अभी ठोक देता मेरे को। ये लोग तो, इनके पास तो बहुत पैसा है भाई, गाड़ी वाड़ी ऐसे। अपने पास अपना ड्रीम को अचीव करने के लिए 4 साल लग गया भाई, 4 साल। सोच रहे हो ये कितना है, 4 साल लग गया अपने को ये गाड़ी का वेट करते करते। वीडियो तो एक साल से बनाना चालू किया, 1 साल पहले। उससे पहले भी अपन का सपना था भाई, और खुद के पैसे से लेने में और पापा की पैसे पे लेने में बहुत फ़र्क होता है, और मज़े भी कुछ और ही होता है खुद के पैसे पे लेने में। अभी आप लोगों को दूसरा चीज़ दिखाता हूँ। जो ब्रिज से मैं पहले आया था, उसको उस टाइम मैंने कैमरा वगैरह कुछ ऑन नहीं किया था। अभी जाके रिटर्न जा रहा हूँ ना, अभी आपको उसका व्यू दिखाता हूँ। कितना मस्त सजा हुआ होता है भाई, एकदम प्यारा डेकोरेट होता है। ओह ये देखो, अब भी चालू किया, अब भी देख रहे हो कितना प्यारा लग रहा है। इस साइड तो बहुत ही अच्छा।